पहले ये छोटा इंजन ये स्टार्ट करेंगे। ये जी स्टार्ट हो गया है इंजन, आप देख सकते हैं ये इंजन स्टार्ट हो चुका है। अभी स्पीड पकड़ रहा है इंजन। फिलहाल भाई फ़िलहाल भाई चक्की की जो मेन आवाज़ होती है पुराने ज़माने वाली, इस इंजन की एक आवाज़ होती है, उसको चलाएंगे, वो देखना। देखिए गाइस, आपको आवाज़ आ रही होगी, ये बिलाल भाई ने चला दी है।